नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप भी अगर नींद में खर्राटे आने की समस्या से परेशान रहते हैं, तो आज हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताते हैं, जिसका अगर आप 3 दिन भी इस्तेमाल करते हैं, तो ये आपके खर्राटे आने की समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर देता है। दोस्तों, इसके लिए आपको रात को जब भी आप सोने जाते हैं, उससे आधे घंटे पहले 1 चम्मच शहद के अंदर 10 ग्राम गुड़ को डालकर इन दोनों के मिश्रण को चूसना चाहिए। दोस्तों, इसका प्रयोग अगर आप लगातार 3 दिन तक करते हैं, तो ये आपके खर्राटे आने की समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर देता है।